कुछ बच्चे रात को सोते हुए खराटे लेते हैं। वालिदैन को लगता है कि बच्चा बहुत ज्यादा डीप स्लीप में है इसलिए खराटे ले रहा है, लेकिन ये मेडिकल एबनॉर्मेलिटी भी हो सकती है। बच्चों में खराटों की जो कॉमन रीजन होती है उसमें सबसे पहले होता है कि कोई एलर्जी की वजह से नेजल मिकोजा में स्वेलिंग होती है और बच्चे रात को खराटे लेते हैं। दूसरी वजह होती है बच्चों के अंदर एडिनॉइड्स का होना, जिसकी वजह से बच्चों को सांस लेने में मुश्किल और रात को खराटे लेते हैं। तीसरी वजह होती है टॉन्सिल्स का बड़ा हो जाना। टॉन्सिल जब स्वेल होते हैं बहुत ज्यादा तो उसकी वजह से बच्चे रात को खराटे लेते हैं। चौथी वजह होती है बच्चों के अंदर ओबेसिटी का होना, जिसकी वजह से बच्चे बहुत ज्यादा खराटे लेते हैं। और पांचवी होती है कोई स्ट्रक्चरल एबनॉर्मेलिटी, मतलब जैसे नेजल सेप्टम डेविएशन है, ये बहुत रेयर होता है। इसकी वजह से भी बच्चे रात को खराटे लेते हैं। अगर आपके बच्चे रात को खराटे लेते हैं तो अपने पेडियाट्रिशियन से एक दफा रजूअ जरूर करें।